सर्दी में नहाने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों। चेक करें, ये परिंदे जो है ना, ये 12 माह इनका जो है ना नहाने का मूड होता है तकरीबन। चेक करें, प्लेट के अंदर पानी रखा पीने के लिए, तो ये इसके अंदर देखें कैसे एंजॉय कर रहा है, नहा रहा है। अभी सर्दी का मौसम है, अभी इनको पानी भी आप जो है ना नीम गर्म में दिया करें, ताकि इनको नज़ला वगैरह ना लगे या ठंड ना लगे। देखें, फुल एंजॉय कर रहा है। चेक करें माशाल्लाह से। ये तकरीबन हो गया जी, रमज़ान में इसकी एज हो जानी है 4 साल। इसको थोड़ा सा मसला है परों का, ये उड़ नहीं सकता। बाकी फिट है, टॉकिंग इसके जैसी कोई नहीं करता। बेहतरीन टॉकिंग है, बहुत से वर्ड बोलता है, ज़बरदस्त है, हेल्थी एक्टिव है। बस ये परों का इशू है, उड़ नहीं सकता। तो एक चीज़ तो ये भी अच्छी है, उड़ नहीं सकता, कि इसके विंग्स नहीं काटने पड़ेंगे। ये जो ऊपर बैठा हुआ है ये अभी उड़ने लगा था, मैंने बड़ी मुश्किल से इसको पकड़ा है। फुल टेम है ये भी, लेकिन ये फ्लाई करके अभी मैंने इसके विंग्स जो है ना वो काट दिए हैं। इधर ही विंग्स इसके पड़े हुए हैं, ये चेक करें, विंग्स मैंने इसके काट दिए। अभी ये फ्लाई करने लगा था, उड़ गया था। तो अपने परिंदों की जो है ना वो आपने हिफाजत ज़रूर करनी है। देखें, फुल नहाने का इसका मूड हुआ पड़ा है। तो अभी इसको मैं केज के अंदर भेजता हूँ, ये ना हो मिठू। देखो माशाल्लाह टॉकिंग भी कर रहा है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, शेयर करें।